ये कहाँ जाएगा यहाँ से? हाँ, ये कहाँ जाता है? ये उधर बनेगा क्या? उधर जूट मिल में जाता है ना। ये हम देखे नहीं थे, ये देख रहे आज। जाएगा फेसबुक में, जाएगा चैनल में, जाएगा मेरा चैनल है। मोबाइल आप लोग है तो हमको फॉलो करिए, दिखाई देगा उसमें। ये सब यहाँ से कलकत्ता जाएगा। हाँ, उधर बोरी बनेगा ना, ये वाला। इसका भी कपड़ा बनता है, वर्दी। हाँ, ऐसा वाला जो मैं पहना हूँ, ये ऐसे बनता है। बहुत फास्ट काम है आप लोग का। खींच दिया अब। हाँ, हो गया। मारो मारो इसको मारो। मुर्शिदाबाद साइड में ये बहुत निकालते हैं, ये बहुत निकलता है मुर्शिदाबाद साइड में, ऐसा उसका खेती बहुत करते हैं।